घर का मेन अट्रैक्शन होता है उसका एंट्रेंस। तो हमने यहाँ पर डिज़ाइन किया एक टॉल डोर जो कि पूरा फुल हाइटेड है। अंदर हमने एल्युमिनियम पाइप के साथ में इसको इतना हाइटेड दिया है ताकि कभी बैंड ना हो। और यहाँ पर एक बिल्डर की विंडो आ रही थी जिसको हमने इस तरीके से हिडन किया हुआ है। और जैसा कि आपने मेरी पहले भी वीडियो में देखा है, हमने यहाँ पर शू रैक पे एक वेंटिलेशन पार्ट दिया हुआ है जिससे शूज़ की जो स्मेल है वो बाहर नहीं आती। तो इस तरीके से और भी वीडियोज़ के लिए आप हमसे जुड़े रह सकते हैं। थैंक यू।